बड़े ही कमाल की ट्रिक, अगर आप किसी भी लैपटॉप या कंप्यूटर के ऑडियो ड्राइवर को डिसेबल करना चाह रहे हो, यानी कि जो स्पीकर है उसको डेड करना चाह रहे हो, तो आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले अपने सर्च बार में आना है और यहाँ पर डिवाइस मैनेजर सर्च कर लेना है, इसको ओपन करना है। इस तरीके का इंटरफेस होगा डिवाइस मैनेजर को, ये इस तरीके से रहता है, इसको यहाँ से ब्रिक करना है। फिर आपको ऑडियो आउटपुट एंड इनपुट एंड आउटपुट को यहाँ से ब्रिक कर लेना है। ओके, यहाँ पर आपका जो ऑडियो ड्राइवर्स है वो होगा, आपको उस पर सिलेक्ट करना है और राइट क्लिक करना है और इसको यहाँ से डिसेबल कर देना है। डिसेबल करते ही क्या होगा, तब भी आप जब भी आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में कोई भी ऑडियो चलाओगे तो वो आउटपुट ही नहीं देगी, और आउटपुट नहीं देगी तो आपको आवाज भी नहीं सुनेगी। ओके, इस तरीके से आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर के स्पीकर है उसको ब्लॉक कर सकते हो, उसको बंद कर सकते हो, और जब इसको आप यहाँ से इनेबल कर दोगे तो वह फिर से वर्क करने लगेगा। थी ना बहुत ही कमाल की ट्रिक। अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब।